एक बड़े शहर की शाम एक अमीर औरत एक महंगा कांच का ग्लास खरिती है और एक गरीब शायर सस्ती शराब की बोतल अमीर औरत को वो कांच का ग्लास अपने दोस्तों को दिखाना है इसलिए वो अपने घर पर एक पाटी रखती है गरीब शायर के पास भी जाने के लिए कोई और जगे नहीं है इसलिए वो शराब लेकर अपने घर आ चुका है बड़े शहर की आधी रात अमीर औरत के घर की पाटी उरूज पर है सारे महमान ग्लास की तारीफ करने के बाद अपने अपने नशे में डूप चुके है इधर गरीब शायर भी सस्ती शराब के नशे में धुथ हो चुका है लेकिन अब वो अकेला नहीं है उसे एक बीमारी है अपनी कल्पना में लोगों को देख लेने की बीमारी और इसी बीमारी के चलते वो देख पा रहा है अमीर औरत के घर की पाटी पाटी में अब एक उभरता हुआ गायक एक गीत गारा है गरीब शायर का लिखा हुआ गीत एक उदास गीत जिस पर नशे में धुत लोग मुस्कुरा कर जूम रहे और तभी अंत के ठीक पहले उभरता हुआ गायक गीत का एक शब्द बदल देता है एक महत्पूर्ण शब्द जहां उसे गाना चाहिए था तेरे मेरे बीच में सब बाजार है वो गारा है तेरे मेरे बीच में सब प्यार है ये सुनकर गरीब शायर चीख पढ़ता है उसकी चीख से अमीर औरत के हाथ का काच का ग्लास तूट जाता है और काच का एक टुकड़ा अमीर औरत के हाथ की नस काट देता है उसके हाथ से खून बहरा है लेकिन पूरी पार्टी इतने नशे में डूप चुकी है कि उसकी और कोई ध्यार नहीं देता बड़े शहर की अगली सुबह पुलीस ने गरीब शायर को अमीर औरत के खून के इल्जाम में गिरफतार कर लिया है पुलीस का कहना है कि अगर वो चाहता तो रोक सकता था अपनी कलपना तो रोक सकता था अपनी कलपना